खरगोशों के बारे में टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट्स। फैक्ट नंबर 1, पृथ्वी पर फालतू खरगोशों की लगभग 305 प्रजातियां है और जंगली खरगोशों की लगभग 13 प्रजातियां है। फैक्ट नंबर 2, खरगोश को पूरी शरीर में केवल अपनी पैरों की तलवों से ही पसीना आता है। फैक्ट नंबर 3, खरगोश उल्टी नहीं कर सकता है क्योंकि खरगोशों के लिए उल्टी करना शारीरिक रूप से असंभव है। फैक्ट नंबर 4, कोलंबिया में पाए जाने वाले बेसिन पिग्मी खरगोश दुनिया में सबसे छोटे दुर्लभ खरगोश है। फैक्ट नंबर 5, खरगोश एक दिन में 18 बार झपकी लेते हैं और कुल 8 घंटे सोते हैं और वो अपनी आंख खोलकर भी सो सकते हैं।